الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم میرے بھائیو اور دوستو عزیزو اللہ جل جلالہ عم نوالہ کا احسان ہے، فضل ہے، اس کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک امت کے اندر پیدا فرمایا ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا امتی ہونا یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے، بہت بڑے فخر کی بات ہے۔ یہ وہ امت ہے کہ جس کے اندر پیدا ہونے کے لیے بعض حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیمات نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، تو اللہ جل جلالہ نے بن مانگے مجھے اور آپ کو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا امتی ہونے کا شرف بخشا ہے۔ اور پھر امت کے اندر دو طبقے ہیں، ایک امت دعوت ہے، دوسری امت اجابت ہے، ایک مسلمان ہے، دوسرے غیر مسلم ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہمارے پر اپنا فضل فرمایا، کرم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بھی بنایا ہے، اور یہ مسلمان ہونا بہت بڑی عزت کی بات ہے، بہت بڑے شرف کی بات ہے، بہت بڑا اعزاز ہے۔ اس کے برابر کائنات کے اندر کوئی اور عزت نہیں، کوئی اور شرافت نہیں ہے۔ ایمان اور اسلام اس کائنات کی سب سے بڑی نعمت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک زندگی جو ہے، ایک تو حضور کی ساری زندگی معجزہ ہے، اور پھر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے کچھ خاص معجزات بھی عطا فرمائے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک معجزہ جو آج بھی باقی ہے اور قیامت تک باقی رہے گا، وہ قرآن پاک ہے، اور دوسرا جو معجزہ اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو عطا فرمایا، بہت بڑا معجزہ جو باقی انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیمات میں سے اور ساری انسانیت میں کسی کو اللہ نے عطا نہیں فرمایا، وہ معراج کا معجزہ ہے۔ معجزہ کہتے ہیں اللہ جل جلالہ اپنے نبی کے ہاتھ پر کچھ ایسی چیزیں ظاہر فرماتے ہیں جو عام انسان نہیں کر سکتے، اور وہ چیزیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے نبی ہونے کی دلیل ہوتی ہیں۔ اور ہر زمانے میں اللہ جل جلالہ نے انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیمات کو معجزات عطا فرمائے، کسی کو اللہ تعالیٰ نے معجزہ دیا کہ انہیں اونٹنی جو ہے وہ پتھر سے، چٹان سے پیدا ہوئی، اور گاون اونٹنی تھی، آ کے سب کے سامنے اس نے بچہ بھی دے دیا۔ کسی نبی کو کیا معجزہ عطا ہوا، کسی نبی کو کیا معجزہ عطا ہوا، اور ہر نبی کو اللہ جل جلالہ جو معجزہ عطا فرماتے ہیں، وہ معجزہ وہ ہوتا ہے کہ جس زمانے میں جس چیز کی کا عروج ہوتا ہے، جو چیز ترقی پر ہوتی ہے، اور جس چیز پر لوگ فخر کر رہے ہوتے ہیں، ناز کر رہے ہوتے ہیں، اللہ جل جلالہ اپنے نبی کو اسی طرح کا معجزہ عطا فرماتے ہیں تاکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے معجزے کی وجہ سے اس وقت کی جو آواز ہوتی ہے اللہ اس کو نیچا کر دیتے ہیں، اور نبی کی آواز، نبی کے معجزے کو اللہ اونچا فرما دیتے ہیں۔
ہر زمانے میں اللہ نے ایسا ہی کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ یہ جادوگری کا زمانہ تھا، اور جادو اس وقت میں عام تھا، اس قدر عام تھا کہ آج ہم اس کو سوچ بھی نہیں سکتے، اور جادو کے اندر لوگ اس قدر ماہر تھے کہ ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ایک واقعہ لکھا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ جل جلالہ سے عرض کیا کہ اللہ آپ مجھے دنیا میں اتار دیں تاکہ میں دیکھ لوں کہ یہ انسان جو جن کا شہرہ ہے دنیا کے اندر کہ جادوگری ہے اور جادو میں بہت زیادہ ماہر ہیں، تو میں ان کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ جادو میں کتنے آگے چلے، کتنے ماہر ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اجازت دے دی۔ کائنات کے اندر ذرہ ذرہ اللہ کے امر کا محتاج ہے، تو جبرائیل علیہ السلام بھی اللہ کے حکم کے محتاج ہیں۔ اللہ کی مرضی کے بغیر وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، وہی کر سکتے ہیں، اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو جبرائیل علیہ السلام وہ انہوں نے اجازت چاہی، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگی اور اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی۔ اب جبرائیل علیہ السلام زمین پر اترے اور دیکھا کہ ایک آدمی ہے، ایک بوڑھا سا آدمی ہے، کسان ہے وہ، اور وہ اپنے کھیت میں لگا ہوا کام کر رہا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام اس کے پاس گئے اور اس سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا ایک فرشتہ ہے جبرائیل، تو جو ہے اس کے بارے میں غور فکر کر کے بتا سکتا ہے کہ وہ اس وقت کہاں ہے؟ تو اس نے اپنے جادو کے تجربے کے ساتھ غور کیا، تو اس نے غور کر کے کہا کہ اس وقت جبرائیل نہ تو آسمانوں میں ہے، نہ زمین میں ہے، نہ مشرق میں ہے، نہ مغرب میں ہے، نہ کہیں اوپر ہے، نہ کہیں نیچے، کائنات پہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہا۔ پھر اس نے کہا کہ جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ جبرائیل ہے؟ اس نے کہا ہے، لیکن ابھی میری معلومات میں کہیں بھی نہیں آ رہا، اب ہم دو ہی ہیں، میں اور تو، یا تو میں جبرائیل ہوں یا پھر تو ہی جبرائیل ہے، یا پھر تو ہی جبرائیل ہے۔ تو اس قدر جادو میں لوگ آگے جا چکے تھے، تو اس زمانے میں اللہ جل جلالہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ عطا فرمایا، اور وہ معجزہ ایسا تھا کہ جس نے سارے جادوگروں کے جادو کو بالکل ختم کر دیا، ملیا میٹ کر کے رکھ دیا، سارے جادوگر اس کے سامنے عاجز آ گئے۔ تو اللہ جل جلالہ ہر زمانے میں اپنے نبی کو وہ معجزہ عطا فرماتے ہیں کہ جس زمانے میں جس چیز کا آوازہ ہوتا ہے، جس چیز پر لوگ فخر کر رہے ہوتے ہیں، اللہ اپنے نبی کو اس سے اوپر کا معجزہ عطا فرماتے ہیں تاکہ جس چیز کا آوازہ ہے، جس چیز پر لوگ فخر کر رہے ہیں، ناز کر رہے ہیں، میرے نبی کی آواز کے سامنے یہ آواز دب کے رہ جائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ تھا، وہ علاج معالجے میں، حکمت میں، طب میں، یوں کہہ لیں کہ میڈیکل سائنس میں وہ بہت ترقی کا زمانہ تھا، جو یعنی طب کے حوالے سے بہت ترقی کا زمانہ تھا، اور بڑے بڑے حکیم، بڑے بڑے فلاسفرز تھے اس زمانے میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو معجزہ عطا فرمایا، وہ ایسا معجزہ تھا کہ مادر ذات نابینا آدمی ان کے پاس آئے، وہ اس کے آنکھوں پر ہاتھ پھیرتے تھے، وہ بینا ہو جاتا تھا، اور یہ اس درجے میں طب اس زمانے میں بھی نہیں پہنچی تھی، اور آج بھی نہیں پہنچی اس زمانے ترقی کر کے۔ اسی طرح وہ کسی یعنی مردے کو اس پر ہاتھ پھیرتے، اللہ اس مردے کو زندہ کر دیتے۔ برس کی بیماری میں جو آدمی مبتلا تھا، اس کے ان کے پاس آتا، وہ ہاتھ پھیرتے، اللہ اس کو صحت درست کر دیتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے کے اندر جو جس چیز کا شعرہ تھا،
जिसका आवाजा था, जिस पर लोग नाज करते थे, फख्र करते थे, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वो मौजज़ा अता फरमाया कि इस मौजज़े के जरिए से उस आवाज को अल्लाह ने दबा के रख दिया, नबी की आवाज को अल्लाह ने ऊंचा करके दिखा दिया। और अल्लाह के इल्म में ये बात थी कि अब जो बाद में ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जो जमाना आने वाला है, ये इल्म का जमाना है, तरक्की का जमाना है, उरूज का जमाना है, तस्खीर कायनात का जमाना आने वाला है। इसलिए जो आखिरी पैगंबर आने वाले हैं, फिर उनको मौजज़ा भी वो मिलना चाहिए कि इल्मी एतबार से वो मौजज़ा इस हद तक पहुंचा हुआ हो कि उसके ऊपर जो है कोई और आवाज ऊंची ना हो सके। तो अल्लाह जल्ला जलालु ने हुजूर अलैहिस्सलाम को जो इल्मी मौजज़ा अता फरमाया, वो अल्लाह ने कुरान अता फरमाया। और कुरान जब जिस वक्त आया तो उस वक्त लोग शेर व शायरी में फख्र करते थे, और शेर व शायरी में उनकी छोटी छोटी बच्चियां ऐसे अशार कहती थी कि आज के बड़े बड़े फुसहा और बुलागा उसकी गर्द को भी नहीं पहुंच सकते, इस कदर उरूज पे थी शायरी। तो अल्लाह ताला ने हुजूर को कुरान अता फरमाया, और कुरान ने फिर उस जमाने की सारी इल्मी दुनिया को चैलेंज दिया है कि तुम, वो कहते थे ये अल्लाह का कलाम नहीं है, हुजूर ने खुद बनाया। तो अल्लाह ताला फरमाया कि अगर इन्होंने खुद बनाया है तो तुम्हारी जुबान अरबी में है, ये भी तुम भी अरब हो, तो तुम इस जैसा कुरान तुम भी बना के दिखा दो, पूरा कुरान बना के ले आओ। वो नहीं ला सके, अल्लाह ने थोड़ा सा नीचे चैलेंज को हल्का कर दिया, और फरमाया कि चलो इस कुरान जैसी 10 सूरतें बना के ले आओ। वो 10 सूरतें भी नहीं ला सके, फिर अल्लाह ने फरमाया कि फातू भी सूरतें में मिसली है, 10 भी पूरा कुरान छोड़ो, 10 सूरतें भी छोड़ो, कोई एक सूरत इसकी सूरत जैसी तुम बना के दिखा दो। और ये नहीं कि तुम खुद बनाओ, सारी दुनिया के बड़े बड़े फुसहा बुलागा फिलासफर्स को अपने साथ मिला दो, इकट्ठे हो जाओ, और फिर इस कुरान जैसी एक अदरा सूरत बना के दिखा दो तुम, अगर बना सकते हो। और ये चैलेंज उस वक्त के कुफार को भी था, और आज भी है, और क्यामत तक के कुफार को अल्लाह ने ये चैलेंज दे दिया है कि इस जैसी कोई एक सूरत बना के दिखाओ। वो आज तक इसका जवाब कोई नहीं दे सका, एक भी उसका जवाब नहीं दे सके। दूसरा अल्लाह वाला था, ये तस्खीर कायनात का जमाना है, साइंस की तरक्की का जमाना है, और अल्लाह के इल्म में ये बात थी कि ये इंसानियत एक वक्त में इतनी तरक्की करेगी, इतनी तरक्की करेगी कि सारी कायनात को ये अपने यहाँ मुसख़र कर देगी, ये इंसान इतनी तरक्की करेगा। और आज इंसान ने इतनी तरक्की की है कि कायनात को अपने सामने मुसख़र कर दिया है, इसने समुद्रों के ऊपर बहरी जहाज़ों को चला दिया, हवाओं के ऊपर जो हवाई जहाज़ों को उड़ा दिया, और इसी तरह फिर ये तरक्की करते करते चांद को इससे मुसफ़र कर लिया, चांद पर जा पहुंचा और मरीख पर जा पहुंचा, और बहुत दूर इसने जो है तरक्की करके आसमानों को छूने की तैयारियां कर रहा है। तो इस तरक्की अल्लाह को ये पता था कि ये तरक्की करेगा इंसान और यहां तक पहुंचेगा। तो अल्लाह जल्ला जलालहू ने, क्योंकि इस जमाने में शोरा तरक्की का है, साइंस का है, टेक्नोलॉजी का है, हवाओं में उड़ने का है, तो इसके मुकाबले में अल्लाह जल जलालू ने अपने नबी को जो मौजज़ा अता फरमाया है, वो मेराज का मौजज़ा अता फरमाया कि इंसान चाहे जितना चाहे तरक्की कर ले, चांद पर भी पहुंचे, मरीख पर भी पहुंचे, लेकिन जहां नबी अलैहिस्सलाम पहुंचे हैं तो ये अपनी एड़ी और चोटी का जोर लगाकर सारी सलाहियतें लगा दे, सारी साइंस लगाए, सारी टेक्नोलॉजी लगाए, फिर भी ये वहां तक नहीं पहुंच सकता, ताकि नबी अलैहिस्सलाम की आवाज और उनका जो आवाज़ है वो गालिब रहे, उसके ऊपर किसी का गलबा ना हो सके। अल्लाह ने अपने नबी को मेराज का मौजज़ा अता फरमाया। इसलिए अब इंसान चांद पर तो पहुंच गया है, लेकिन उससे ऊपर जहां हुजूर अलैहिस्सलाम सातों आसमानों से ऊपर, फिर सिरतुल मुंतहा, फिर वहां से लामकान,
जिसका इंसान सारी तरक्की के बावजूद उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता, वहां जाने का सोच भी नहीं सकता, अल्लाह ने हुजूर को वहां पहुंचा दिया। और क्यामत तक आने वाले इंसानों को और जो लोग साइंस और टेक्नोलॉजी के पुजारी हैं, अल्लाह ने उनको समझा दिया कि तुम चाहे जितनी मर्जी तरक्की कर लो, हमने अपने नबी को जो ऊंचा मकाम अता फरमाया और जहां तक उनको पहुंचाया उसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, इससे चाहे जितना ऊंचे जोड़ते चले जाओ तुम नबी अलैहिस्सलाम की गर्द को भी नहीं पहुंच सकते। कामयाबी चाहते हो तो उन्हीं की गुलामी में जिंदगी गुजारनी पड़ेगी तुम्हें। तो हुजूर अलैहिस्सलाम का मेराज का जो वाकया है ये रजब ही के महीने में पेश आया, और आज रजब की 25 तारीख है, कल 26 और परसों 27। मशहूर कौल के मुताबिक 27 रजब को जब हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्र 51 साल 8 महीने और 20 दिन हुई तो अल्लाह जल्ला जलाल ने हुजूर अलैहिस्सलाम को मेराज का मौजज़ा अता फरमाया। इसको अल्लाह ने कुरान पाक में दो जगह जिक्र किया है, एक तो सूरह नजम के अंदर और दूसरे सूरह इस बनी इसराइल के अंदर 15वें पारे के शुरू में अल्लाह ताला फरमाया सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दी लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना, के बहुत ही पाक है वो ज़ात, सुबहान अल्लाह जी पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदे को असरा अरबी में कहते हैं रात ही के अंदर किसी को किसी दूसरी जगह ले जाना, उसको कहते हैं असरा। रात को अल्लाह ताला ले गया अपने बंदे को, कहाँ ले गया, मिनल मस्जिद हराम इलल मस्जिद अक्सा। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के मेराज के दो हिस्से, एक है मस्जिद हराम मक्का से लेकर बैतुल मक़द्दस शाम तक फलस्तीन तक का सफर, और दूसरा है वहां बैतुल मक़द्दस से लेकर सातों आसमानों से ऊपर तक का सफर। जो मस्जिद हराम से बैतुल मक़द्दस तक का सफर है इसको इसरा कहते हैं, और फिर उससे ऊपर का जो सफर है उसको मेराज कहते हैं। इसरा का जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल 15वें पारे में किया है, और मेराज का जो जिक्र है इसको अल्लाह ताला ने सूरह नजम के अंदर जिक्र किया है। तो इसमें अकीदे की बात यह है कि हुजूर अलैहिस्सलाम को जो मेराज हुई है वो जिस्म के साथ, जिस्म मार रूह, दो जिस्म और रूह दोनों के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेदारी के हालत में, यानी बैन नौम वल यकदा, नींद और यानी जागने के दरमियान की जो कैफियत होती है, इस कैफियत के अंदर अल्लाह ताला ने हुजूर अलैहिस्सलाम को मस्जिद अक्सा से लेकर यानी मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, वहां से सातों आसमानों के ऊपर तक अल्लाह ने सैर कराई है। और यह रात के एक हिस्से के अंदर हुआ है, रात के थोड़े से हिस्से के अंदर। और उस जमाने में जो मस्जिद हराम से लेकर शाम तक का जो सफर था ये 40 रातों का सफर था, 40 दिन लगते थे, 40 दिन रात में आदमी मस्जिद हराम से बैतुल्ला से फलस्तीन और बैतुल मक़द्दस पहुंचता था। तो 40 रातों का सफर अल्लाह ताला ने रात के एक थोड़े से हिस्से के अंदर हुजूर को करा दिया, ये हुजूर का मौजज़ा था। और फिर वहां से सातों आसमानों की सैर और फिर वापसी पर फिर हरम के अंदर अल्लाह ने पहुंचा दिया। तो हुजूर खुद फरमाते हैं, अच्छा ये जो सफर हुआ बाद लोग कहते हैं ये ख्वाब में हुआ है, और बाद कहते हैं कि ये ऐसा हुआ कि सिर्फ रूह का सफर था, जिस्म का सफर नहीं था, जिस्म आपका उधर ही था बैतुल्ला के अंदर या अपनी चचाजाद बहन हजरत अली की बहन उम्मे हानी के घर में थे, तो आप वहीं लेटे रहे और ख्वाब के अंदर या रूह के जरिए से सफर हो गया। तो ये रूहानी सफर नहीं था, ये जिस्मानी सफर था। हुजूर का मौजज़ा इसलिए है क्योंकि आम आदमी तो ऐसा नहीं कर सकता, 40 दिन का सफर जो है वो आधे घंटे में हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने करा कर ये दिखा दिया कि अल्लाह ऐसा कर सकता है। इससे हमारे जमाने के बाद लोग उन्होंने इसका इनकार किया है कि ये सफर रूहानी सफर था, जिस्मानी सफर था। बात समझ में आ रही है, जिस्मानी सफर का मतलब ही जैसे मैं जिस्म में बैठा हुआ हूँ, नजर आ रहा हूँ, ये जिस्म मेरा है, इसी के अंदर रूह है, तो इसी जिस्म और रूह दोनों के साथ अल्लाह ने हुजूर को ऊपर उठाया है। तो बाज़ कहते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता। हमारे जामिया अशरफिया के एक आलिम हैं मौलाना यूसुफ खान साहब, कहते हैं कि हम उम्र में जा रहे थे
तो वो आलिम भी, वो डॉक्टर भी जो कहते थे कि हुजूर का सफ़र रूहानी था, जिस्मानी नहीं था, क्योंकि हजारों फुट की बुलंदी पर जिस्म कैसे जा सकता है। उन्होंने अपनी तकरीरों में भी ये कहा हुआ था और अपनी किताबों के अंदर भी ये लिखा हुआ था कि ऐसा नहीं हो सकता। कहते हैं कि हम दोनों सफर में थे, उमरे के सफर में, अब दोनों इत्तेफाक से सीट भी हमारी इकट्ठी थी। तो जब हवा में होता है जहाज तो वो अनाउंसमेंट होती है कि अब हम इतने हजार फुट की बुलंदी पर उड़ रहे हैं। तो जब अनाउंसमेंट हो कि इस वक्त हम इतने हजार फुट की बुलंदी पर उड़ रहे हैं, तो मैंने उनसे कहा, मौलाना यूसुफ खान साहब कहते हैं, मैंने उनसे कहा कि अभी हम जो उड़ रहे हैं हवा के अंदर, ये हमारी रूह है सिर्फ, ये हमारा जिस्म भी साथ है। तो उन्होंने कहा जिस्म और रूह दोनों के साथ हैं। तो कहते हैं जब हम हजारों फुट ऊपर बुलंदी पर जिस्म और रूह दोनों के साथ आ सकते हैं, तो अल्लाह अपने नबी को क्यों नहीं ऊपर ले जा सकता जिस्म के साथ। तो कहते हैं उनकी आंखों में आंसू आ गए कि अब तक जो मैं कहता था गलत ही कहता रहा हूं, गलत लिखता रहा हूं, अल्लाह ने अपने नबी को जिस्म और रूह दोनों के साथ आसमानों पर उठाया। तो बहरहाल मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक का सफर हुआ और वहां सबसे पहले बहुत लंबी तफसील है कि जुमे के लिए चाहिए, खुलासा अर्ज करता हूँ कि मस्जिद हराम में जिब्रील अलैहिस्सलाम हजरत मीकाईल हुजूर को लेकर गए, वहाँ आपको लिटाया, आपका सीना चाक किया, आपका ओपन हार्ट सर्जरी हुई, वहाँ सीना चाक किया, दिल निकाला, और वो खुद आसमानों से जन्नत से एक सोने का तश्त लाए थे, उसके अंदर आब जमजम था, आब जमजम के अंदर दिल को धोया, धोने के बाद उसको अंदर रखा और उसकी सर्जरी की और ऊपर से उसको फिर सी दिया, उसको बराबर कर दिया। और यह सारा हुजूर खुद फरमा रहे हैं कि ऐसा हुआ है, खुद हुजूर इसको महसूस कर रहे हैं। अब इस पर किसी के दिल में ख्याल है कि खून भी बहा होगा, जख्म भी लगा होगा, तो जब हम कोई किसी का ऑपरेशन होता है तो उसका खून निकलता है, बाद का दवाइयाँ देने से वो खून रुक जाता है। तो खून का निकलना और रुकना ये अल्लाह के अमर से होता है। अल्लाह इस पर कादिर है कि दवाई और इंजेक्शन के ज़रिए से खून को बंद करे, और अल्लाह इस पर भी कादिर है कि बगैर किसी इंजेक्शन और बगैर किसी दवाई के अल्लाह खून को ना जारी होने दे। और अल्लाह ने ऐसा करके दिखाया हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ। फिर वहाँ से बैतुल मक़दस तरफ जग ले जाया गया, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने रास्ते के में बहुत सी चीज़ें हुजूर को दिखाई गई। एक जगह हुजूर अलैहिस्सलाम को दिखाया गया, ये आखरत के सारे मनाजिल भी और आलम बरज़ख के हालात भी हुजूर अलैहिस्सलाम को दिखाए गए। एक जगह दिखाया गया कि हुजूर अलैहिस्सलाम को के कुछ लोग हैं और वो उनके जिस्म ऊँटों की तरह है और वो वहाँ ऊँटों की तरह चल रहे हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने जिब्रील से पूछा कि ये कौन लोग हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम जिब्रील ने बताया कि ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जिन पर ज़कात फ़र्ज थी लेकिन वो ज़कात नहीं दिया करते थे, उनकी शक्लें अल्लाह ने ऊँटों की तरह बिगाड़ दी और वो ऊँटों की तरह वहाँ चल रहे हैं। इसी तरह आगे चल के हुजूर अलैहिस्सलाम ने देखा कि कुछ लोग हैं और उनके पेट बहुत बड़े बड़े हैं, कमरों की तरह बड़े बड़े पेट हैं उनके, और वो अपने पेट को उठाना चाहते हैं लेकिन उठा नहीं सकते और गिर रहे हैं, और इसी मशक्क़त के अंदर जो है वो उनका वक्त गुजर रहा है। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम से हुजूर ने पूछा कि ये कौन लोग हैं। तो नर्स के अल्लाह के रसूल, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो दुनिया में सूद खाते हैं, उनको अल्लाह ये सजा दे रहा है। और फिर देखा हुजूर अलैहिस्सलाम ने कि एक आदमी जो है वो नहर के अंदर है और नहर के अंदर तैर रहा है, और फिर वो नहर के किनारे पर आना चाहता है, जब किनारे पर आता है तो किनारे के ऊपर खड़ा एक आदमी, उसके हाथ में बड़ा पत्थर है और वो उसके सर में मारता है और उसका सर जो है चिकने चूर हो जाता है और फिर वो पीछे हो जाता है। फिर बार बार ऐसा होता रहता है। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम से हुजूर ने पूछा कि ये कौन है। तो हुजूर ने फरमाया कि ये भी आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो सूद खाते हैं, उनका अंजाम अल्लाह ने वहां जिक्र फरमाया। इसी तरह नमाज के अंदर जो सुस्ती करते उनका अंजाम जिक्र किया। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने देखा कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके नाखन जो है बड़े बड़े लोहे के नाखन है, तांबे के बड़े बड़े नाखन है,
और उन नाखनों के जरिए से वो अपने चेहरे को नोच रहे हैं, अपने जिस्म के गोश्त को नोच रहे हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने पूछा जिब्रील से कि ये कौन लोग हैं, तो उन्होंने अर्ज किया अल्लाह के रसूल ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो दूसरों की गीबतें किया करते हैं। और दूसरे मुसलमानों का गीबत करना क्या है, गीबत यह है कि जिसके पीठ के पीछे बात की जाए ये ऐसा ही है जैसे कि उसका गोश्त खा रहा है, उसका गोश्त नोच रहा है। तो अल्लाह के नबी को अल्लाह ने दिखा दिया कि आपकी उम्मत के जो लोग दूसरों की गीबतें कर रहे हैं उनका अंजाम आखिरत में ये होगा कि वो अपने जिस्म को नोचेंगे, उनके नाखन भी बड़े बड़े होंगे, लोहे के तांबे के होंगे, उनके अपने जिस्म को उनसे नोचते रहेंगे। ये अल्लाह जल्ला जलाल ने हुजूर अलैहिस्सलाम को दिखाया। और फिर बैतुल मक़दस में हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए और वहां आपने अपनी सवारी को, वहां एक कड़ा है एक हल्का है, बनी इसराइल के जितने अंबिया अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते रहे हैं वो सारे के सारे उस हल्के के साथ अपनी सवारियों को बांध, एक कड़ा समझ लें एक कुंडा समझ लें, वहां अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी सवारी को बांधते रहे। अच्छा, ये जो बैतुल मक़दस से वहां तक का सफर हुआ ये बुराक लाई गई सवारी जन्नत से लाई गई थी, सफेद रंग की सवारी थी, गधे से थोड़ी बड़ी और खच्चर से थोड़ा छोटा, और उसकी यानी स्पीड इतनी थी अल्लाह के नबी ने खुद बयान फरमाया कि जहां उसकी निगाह पहुंचती थी वहीं उसका कदम पहुंचता था, जहां उसकी निगाह वहीं उसका कदम। तो इसीलिए ये 40 रातों का सफर अल्लाह ने थोड़ी देर में हुजूर को तय फरमा दिया। और फिर वहां हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए तो वहां 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम भी वहां तशरीफ फरमा है, और इसी तरह से जिब्राइल अलैहिस्सलाम और जन्नत के फरिश्ते भी सारे वहां खड़े हैं और उन्होंने हुजूर अलैहिस्सलाम को वहां इस्तकबाल किया। इतने में अजान हुई और फिर इकामत हुई, अब सफे बन के नमाज पढ़ानी है, कौन पढ़ाए, तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हुजूर अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़ के हुजूर अलैहिस्सलाम को मुसल्ले पर खड़ा कर दिया, आप अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई। बाद में जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आपको पता है कि आपने किसको नमाज पढ़ाई है, फिर खुद ही बताया कि आपने 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलाम को और जन्नत के सारे फरिश्तों को भी आज आपने नमाज पढ़ाई। तो अल्लाह जल्ला जलाल ने ये ऊंचा मकाम हुजूर अलैहिस्सलाम को अता फरमाया, ये सारे नबियों की इमामत वहां हुजूर अलैहिस्सलाम ने की है। इसलिए उलमा ये लिखते हैं कि ये जो मेराज की रात है ये असल में बनी इसराइल जो यहूदी और ईसाई हैं उनसे हमेशा के लिए सियादत और उनकी क्यादत और उनकी रहनुमाई के खत्म होने की ये रात थी, और हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत के उरूज और तरक्की और इनकी क्यादत की अल्लाह ताला ने वो रात हुजूर को अता फरमाई। और इसी तरह यानी दो किबलों के जमा होने की रात है, हुजूर अलैहिस्सलाम है बैतुल्लाह के हुजूर का किबला है, बनी इसराइल के जो अंबिया है उनका किबला बैतुल मक़दस था, तो बैतुल मक़दस जिन नबियों का किबला है वो सारे नबियों को अल्लाह ने हुजूर के पीछे खड़ा कर दिया और क़यामत तक आने वाले इंसानों को बता दिया कि आइंदा के लिए किबला जो है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चलेगा, बैतुल मक़दस अब नहीं चलेगा। उनकी सियादत और क़यादत खत्म हो गया, मुसलमानों का दौर शुरू हो गया, हुजूर का दौर शुरू हो गया। और फिर ये मेराज की रात जो है यानी एक तरफ हुजूर अभी दुनिया में है, हुजूर की उम्र के 51 साल गुजरे हुए हैं, 51 साल 8 महीने और 20 दिन हैं, और आपसे पहले जितने नबी हैं वो दुनिया से जा चुके, उनका आलम बरजख का जमाना है, एक दुनिया है एक आलम बरजख है, जो फौत हो गए हैं वो आलम बरजख में है, एक आखरत का जमाना है जन्नत या दोजख का, वो अभी आना है। तो अब ये जो मेराज की रात है गोया इस रात में अल्लाह ताला ने आलम बरजख को और दुनिया के आलम को अल्लाह ने एक जगह इकट्ठा करके दिखा दिया, हुजूर आलम दुनिया में और बाकी अंबिया आलम बरजख में, हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने उनका इमाम बना के दिखा दिया। तो ये मेराज का जो वाक्या है हुजूर अलैहिस्सलाम की जिंदगी का बहुत आलीशान वाक्या है और हुजूर अलैहिस्सलाम का एक बहुत बड़ा मौजज़ा है, जिस तरह मैंने शुरू में अर्ज किया था कि ये अल्लाह ने इसलिए हुजूर को ये मौजज़ा अता फरमाया कि अल्लाह के इल्म में था कि इंसान तरक्की करेगा और बहुत तरक्की करेगा और तरक्की करते करते ये आसमानों को छूने की कोशिश करेगा, लेकिन अल्लाह ने हुजूर को ऐसा मौजज़ा अता फरमा दिया कि सारी दुनिया की साइंस और टेक्नोलॉजी अपना जोर लगा कर भी
जहां हुजूर अलैहिस्सलाम पहुंचे हैं वहां नहीं पहुंच सकते। ये अल्लाह ने दिखा दिया कि आवाज, मैंने शुरू में अर्ज किया था कि अल्लाह हर नबी को वो मौजज़ा अता फरमाते हैं कि जिस जमाने में जो आवाज ज्यादा चल रही होती है, जिस पर लोग नाज कर रहे होते हैं, फख्र कर रहे होते हैं, अल्लाह अपने नबी को वही मौजज़ा अता फरमा देते हैं ताकि बाकी आवाजें दब जाए और मेरे नबी की आवाज ऊंची हो जाए। हुजूर ने साइंस और टेक्नोलॉजी, अल्लाह ताला ने हुजूर अलैहिस्सलाम को ये मौजज़ा अता फरमाया ताकि लोग साइंस पर, टेक्नोलॉजी पर फख्र करने वाले वो ये समझ लें कि जितनी भी तरक्की कर जाए हुजूर अलैहिस्सलाम से ऊंचे नहीं हो सकते। इसलिए हुजूर का बहुत ऊंचा मौजज़ा है। अल्लाह ताला हमें हुजूर अलैहिस्सलाम की कदर जाने की भी तौफीक नसीब फरमाए। एक बात आखिरी अर्ज कर देता हूँ कि हुजूर के ये जो मेराज हुई इसमें मुख्तलिफ रवायत 10 कौल हैं कि किस तारीख को हुई है। इसलिए मेराज की रात में कोई खास इबादत नहीं है, ये इबादत की रात नहीं है, वो हुजूर की जिंदगी का मौजज़ा है, वो हुआ भी था, वो हुजूर के साथ खास है। एक तो मेराज की रात में कोई खास इबादत नहीं है, ना हुजूर ने उसके बाद किए, ना सहाबा ने किए, ना उसके बाद चली, और इसी तरह इसका रजब का रोज़ा भी कोई नहीं है। 27 रजब को लोग रोज़ा रखते हैं और पूछते भी रहते हैं जी रोज़ा कब आएगा, तो 27 रजब का रोज़ा कोई मसनून नहीं है। खुद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में किसी ने रोज़ा रखा था, उन्होंने उससे रोज़ा तड़वा दिया था कि ये इस तारीख को कोई रोज़ा मसनून नहीं है। चल वैसे आदमी रख ले तो रख ले, लेकिन इस तारीख का कोई रोज़ा मसनून और मुस्तहब नहीं है। जो चीज़ शरीयत की तरफ से नहीं है, अगर हम उसको खुद अपनी तरफ से तय करेंगे तो ये दुरुस्त नहीं होता। अल्लाह ताला मुझे आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए।